एक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें, अपना नाम बताएं। शाहज़ेल है। शाहज़ेल, पहला आपका टेस्ट हो रहा है जी, होम लो का टेस्ट है। अच्छा, एक मैंने आपसे सवाल पूछना है, आप मुझे बताएं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो फाइल बनाता है उसे क्या कहते हैं? क्या? डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट, ठीक है, शाबाश शाबाश। ठीक है बेटा, स्टार्ट कर दें लिखना। वेरी गुड अली रज़ा, आपने बताया है। ठीक है ठीक है, यस शाबाश। फटाफट कंप्लीट करने की कोशिश करें बेटा। WPM जितने ज़्यादा होंगे उतना ही बेटर है। यस, कंप्लीट हो गया। यस जी। अच्छा जी, मुझे इसकी स्क्रीन देखने दें। अच्छा, ये है जी 57। यस जी, 57 बेटा, 57 आपका स्कोर आया है। ये तो बड़ा अच्छा स्कोर है। इधर देखें शाहज़ेल बेटा, वेरी गुड, शाबाश। इस हिसाब से आपको 25 में से पूरे 25 नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश बनती है आपकी, वेरी गुड, थैंक यू।